अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है A18 तेलंगाना न्यूज़ पर। आज 30 सितंबर थर्सडे यानी जुमेरात का दिन है। आए नाजरीन देखते हैं इंटरनेशनल और नेशनल के खास खबरें। तमिलनाडु चीफ मिनिस्टर M.K. स्टालियन ने धर्मापुरी डिस्ट्रिक्ट पुलिस स्टेशन का अचानक से दौरा किए। वेडनेसडे यानी बुध के दिन और पुलिस स्टेशन का जायजा व मुआयना किए। मौजूदा पुलिस अहदेदारों से बातचीत की गई, हालातों के ताल्लुक से और पिटीशन दर्ज करने वालों के बारे में तफसीलात हासिल किए और हिदायत दी कि पिटीशन दाखिल करने वाले लोगों की जल्द से जल्द कार्रवाई करे और उनकी मदद करते हुए सख्त एक्शन ले। मुंबई से है ये खबर, जहां एक बेहतरीन मिसाल पेश की गई मजहबी और इंसानियत के नजरिए से। हिंदू खातून जो दिमागी हालत से मरी हुई थी यानी ब्रेन डेड थी, उसका हार्ट मुस्लिम शख्स को ट्रांसप्लांट किया गया प्राइवेट हॉस्पिटल मुंबई में। उस हिंदू खातून के किडनी, लिवर, लंग्स और दीगर ऑर्गन्स अलग 6 पेशेंट्स को डोनेट किए गए। ग्लोबल हॉस्पिटल ने हार्ट ट्रांसप्लांट 31 साल फरीद पर किए एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए जो है इम्यूनो डायग्नोस्टिक हार्ट को ट्रांसप्लांट करने। 31 साल फरीद मुंबई में टेलर की हैसियत से काम करते थे। कनारी आइलैंड स्पेन में गुज़िश्ता 9 दिन से लगातार लावा फैल रहा है। करीब 6 किलोमीटर दूरी तक लावा फैला हुआ है। कनारी आइलैंड स्पेन में वोल्केनो होने से ये लावा बाहर आ गया। बताया जा रहा है अब यही लावा अटलांटिक ओशन की जानिब बढ़ते जा रहा है। इस लावा की वजह से 600 से ज्यादा घर बर्बाद हो चुके हैं और इसके सबब हवा में जहरीली गैस भी बनना शुरू हो गई है। लावा जब पानी से टकराएगा तो और जहरीली गैस बनने के इम्कानात है। मुंबई में स्कूल्स जल्द रिओपन होने वाले हैं। क्लास 8 से लेके 12th क्लास तक अक्टूबर 4 तारीख को BMC ने बुध यानी वेडनेसडे के दिन एक ऑर्डर जारी किए। इस ताल्लुक से ऐलान किया गया कि मुंबई में तमाम स्कूल्स रिओपन होंगे 8th क्लास से लेके 12th क्लास तक अक्टूबर 4 तारीख को। इस दौरान तमाम कोविड-19 प्रोटोकॉल्स फॉलो किए जाएंगे। BMC कमिश्नर इकबाल चहाल ने कहा कि फिलहाल के लिए सिविक बॉडी स्कूल्स 8th क्लास से लेके 12th क्लास तक ही रिओपन करेंगे अक्टूबर 4 से। उसके बाद अगला ऐलान नवंबर में किया जाएगा मजीद क्लासेस के रीओपनिंग के ताल्लुक से। पंजाब के एक्स चीफ मिनिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बुध यानी वेडनेसडे के दिन यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह से मुलाकात की। अमित शाह के घर पर इन दोनों के दरमियान करीब 50 मिनट का इजलास किया गया। बताया जा रहा है कांग्रेस सियासी पार्टी या BJP में शामिल होंगे, इस ताल्लुक से बातचीत की गई। पंजाब पोल्स के लिए